चमचमाती कोल्ड ड्रिंक की कैन से बनी बोट में बिल्ली और उसका बच्चा पानी में इठलाते हुए आते हैं। वहीं कुत्ता और उसका बच्चा प्लास्टिक की पुरानी बोतलों से बनी बोट में धीरे धीरे चल रहे होते हैं। बिल्ली और देखकर जोर जोर से हंसते हैं। यह देखकर कुत्ता और उसका बच्चा रोने लगते हैं। गुस्से में आकर कुत्ता एक कुदाल उठाता है और सुरंग के कुछ ही देर में वहाँ से ढेर सारे चमचमाते डायमंड निकलते हैं। कुत्ता उन्हें ट्रॉली और भागता हुआ घर आता है। फिर उन्हीं डायमंड से एक शानदार राजसी बोट तैयार कर उसका बच्चा खुशी खुशी उस डायमंड बोट में बैठकर चलते हैं। बोट देखकर बिल्ली और उसका बच्चा हैरान रह जाते हैं, फिर भी कोई लाइक नहीं करता।